এএমপি টিভি দেখুন মনের আনন্দে। সিনেভিশন ইন্টারন্যাশনাল শর্ট ফিল্ম ফেস্টিভ্যাল 2021 এবারে ৯ বছরে পা দিল। গত বছর করোনার জন্য এটি অফলাইন করা যায়নি, অনলাইন আয়োজিত হয়েছিল। এবছরে আবার তা ৯ বছরের মাথায় আবার অফলাইন ফেস্টিভ্যাল হচ্ছে, যেখানে দেশ বিদেশের অনেক ফিল্ম এসছে। বিদেশ থেকে 8-10টা ফিল্ম, দেশের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে অনেক ফিল্ম এসছে। সেখান থেকে বাছাই করে 33টা শর্ট লিস্ট করার পরে শেষমেশ 18টা ফিল্ম দেখানো হবে 22 তারিখ ঘাটশিলার SNS বিদ্যামন্দির স্কুলে, ঠিক সন্ধ্যা 5:30। এই উপলক্ষে AMS মোশন পিকচার্সের CEO তথা ডিরেক্টর অনিমেষ মুখার্জি, এক্সিকিউটিভ প্রডিউসার এবং ক্রিয়েটিভ হেড সায়নী বালা ম্যাডাম এবং ঝাড়খণ্ড উদয় নিউজের কর্ণধার রবি প্রকাশ সিং তাদের মূল্যবান বক্তব্য আমাদেরকে দিয়েছেন। সিনেভিশন 2021 ইয়ে নওয়া সাল হো রা হ্যায় ঘাটশিলা মে। পিছলে সাল হাম লোগ করোনা কে ওয়াজহ সে কর নেই সকে, ফির ইস সাল হাম লোগ ফির অফলাইন ফেস্টিভ্যাল কর রা হ্যায়। পিছলে সাল হাম লোগ জেসে অনলাইন কিয়ে থে। হাম AMS মোশন পিকচার্স 4 সাল সে জুড়ে হুয়ে হ্যায় ঝাড়খণ্ড উদয় কে সাথ ইস ফেস্টিভ্যাল কো আগে বড়ানে কে লিয়ে। উসকে পহলে ইয়ে নওয়া সাল হ্যায়, উসকে পহলে হাম অর 3 সাল ইসকে সাথ জুড়ে হুয়ে থে অ্যাজ এ ডিরেক্টর, ফিল্ম সাবমিট করতে থে। ইসকা ঝাড়খণ্ড উদয় কে জো মেন হ্যায় রবি প্রকাশ জি, ও মেরে বহুত প্যারে ভাইয়া হ্যায়, দোস্ত বলিয়ে জো ভি হ্যায়, একসাথ কাম করতে হ্যায় অর ইসকো আগে বড়ানে মেন হাম লোগো কা জো কোশিশ হ্যায়, যে লঘু ফিল্মো কি জো ট্যালেন্ট ইসমে নিকাল আতা হ্যায় উন লোগ কো সামনে লানা। তো ইস বার হাম লোগ কোশিশ কর রা হ্যায় অর ভি দেশ বিদেশ সে, বাহার সে, ফরেন সে, করিবন 6-7 কন্ট্রি সে ফিল্মস আয়ে হ্যায় ইন্ডিয়া কি বহুত সারে, জেসে গোয়া, মণিপুর, ছত্তিশগড়, UP, মহারাষ্ট্র, কেরলা, কানাডা, তামিলনাড়ু, ইতনা স্টেট সে ফিল্মস আয়ে হ্যায় অর বঙ্গাল সে ভি আয়ে হ্যায়, লোকাল ঝাড়খণ্ড কা ভি ফিল্ম আয়ে হ্যায়। আব আইয়ে ফিল্ম দেখিয়ে অর জো কলাকার ইসমে কাম কিয়ে হ্যায়, জো ডিরেক্টরস ইসমে কাম কিয়ে হ্যায়, ইন লোগ কো অর ভি উৎসাহিত কিয়ে। হাম কহতে অ্যাজ এ ডিরেক্টর কে ফিল্ম বানানা চাইয়ে এসে জিসমে জাগরণ জাগৃত হো, সমাজ জাগৃত হো। কল হাম লোগো কা ইয়ে 9th নওয়া সাল ফেস্টিভ্যাল জো হ্যায় SNS বিদ্যা মন্দির ঘাটশিলা মে 5:30 বজে সে শুরুয়াত হো রা হ্যায়। আপ সব আইয়ে অর দেখিয়ে ইয়ে ফিল্ম ফেস্টিভ্যাল। इस वक्त मेरे साथ है AMS मोशन पिक्चर्स की क्रिएटिव हेड सायनी बाला जी। जैसा कि आप इनको अक्सर यूट्यूब में वीडियो में देखते होंगे, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सायनी जी। हमारा पहला सवाल यह है कि आप ये सेकेंड ईयर आप यहाँ पर आई हैं, किस तरह का आपको माहौल एनवायरमेंट यहाँ दिखता है? बहुत ही अच्छा, बहुत ही बहुत ज़्यादा अच्छा, और परिवार की जैसा मुझे फील होता है मुझे यहाँ पे आके, क्योंकि जो एक होता है ना कि घर जैसा माहौल, तो वो घाटशिला में आके होते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे बंगालीज़ भी हैं। सिर्फ बंगालीज़ नहीं, भाषा से कुछ नहीं होता, बंगाली या कुछ भी भाषा से कुछ नहीं होता, इंसान के साथ उसके रिश्ते के साथ उसके रिश्ते नाते जुड़ जाते हैं। तो रवि जी जो है यहाँ के झारखंड उदय के जो CEO है रवि जी, उनके साथ मेरा इस साल दूसरी बार मुलाकात हुआ है। तो वो बहुत अच्छा एक इंसान है, उसके साथ बहुत अच्छा मैं जुड़ गई हूँ, एक बहुत अच्छे दोस्त है, भैया है, बड़े भैया जैसा है, तो बहुत अच्छा फैमिली टाइप का एक फीलिंग आता है मुझे यहाँ पे आके। जब आप यहाँ पर आए तो लोगों ने शॉर्ट फिल्म लास्ट ईयर तो सर ऑनलाइन था, उसके पहले जो उन्होंने देखा, व्यूअर्स का क्या आपको लगा? व्यूअर्स शॉर्ट फिल्म बहुत ज़्यादा देखते हैं, क्योंकि वो है ना छोटे एक लघु फिल्म, थोड़ा सा 20 मिनट में एक हो गया, एक इंसान को बहुत अच्छा लगता है कि 20 मिनट में चलो फिल्म ख़त्म हो गया, एक अच्छा सा स्टोरी लाइन भी दिखा दिया। तो व्यूअर्स दिन ब दिन शॉर्ट फिल्म के मेरे को जो लगता है कि शॉर्ट फिल्म में दिन ब दिन व्यूअर्स बढ़ती जा रहे हैं, दिलचस्पी बहुत ज़्यादा होते आ रहे हैं। ये जो फिल्में जो दिखाई जा रही है और अभी जो ऑनलाइन जितने प्लेटफॉर्म जो फिल्म आ रहे हैं, क्या खास फर्क है फेस्टिवल होती है? और ऑनलाइन में बहुत सारे फिल्म्स आते हैं, आज बहुत सारे लोग यूट्यूब में बहुत सारे फिल्म डालते हैं, बहुत कुछ करते हैं, बहुत सारे वीडियोस आते हैं, लेकिन एक ऑनलाइन ऑफलाइन फिल्म फेस्टिवल में
जो दिखाया जाता है मुझे नहीं लगता वो एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में लाइक यूट्यूब और कुछ यहाँ पे मिल सकता है। तो मैं यही कहूँगी कि सिनेविशन शॉर्ट फिल्म इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल सिनेविशन इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल में आप लोग आइए। यहाँ पे जो सारे फिल्में दिखाए जाते हैं ये सारे एक्सक्लूसिव है, जो आपको ऑनलाइन में नहीं दिखने को मिलेगा। यहाँ पे आके आप देखिए, बहुत अच्छा लगेगा। आप सभी को जोहार, और मैं आपको बता दूँ कि हमारे शहर का पारा जो है वो गिर चुके हैं, काफ़ी ठंड है, और इसी ठंड के बीच हम लोग इस वर्ष सिनेविजन 2021 9th एडिशन हम लोग देने जा रहे हैं। सबसे पहले मेरा जो हमारे यहाँ के ऑडियंस है उनसे मेरा आग्रह होगा कि कल आप जहाँ भी रहें शाम को 5:30 बजे SNS विद्या मंदिर स्कूल, जो कि डाक बंगलो रोड में, वहाँ पर आप आ जाएं। और ये 2.5 घंटे का हमारा जो सिनेविजन का इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल होना है, इसमें आप वहाँ पर आइए। और इसमें मैं आपको बता दूँ कि 200 से ऊपर फिल्में आई थी देश विदेशों से, जिसमें बहुत सारे फिल्मों को शॉर्टलिस्ट किया गया, और आखिरकार 18 जो बेहतरीन फिल्में हैं, जिसमें कि एक स्थानीय घाटशिला की भी फिल्म है, वो इसमें फिल्मांकन किया जा रहा है। आपस में आइए। मैं विशेष रूप से AMS मोशन पिक्चर्स कोलकाता, जिनका हमारा लास्ट 7 ईयर्स से हमारे साथ हैं श्री अनिमेश मुखर्जी जी और सायनी वाला मैडम, मैं उनका बहुत ही आभार प्रकट करता हूँ कि वो पिछले 7 वर्षों से हमारे साथ हैं, यानी 7 और 7 का रिलेशन बना हुआ है। और हम लोग अगले साल जब हम 10वें साल में कदम रखेंगे तो एक बड़े फिल्म फेस्टिवल की ओर हम लोग बढ़ेंगे। एक बार फिर सभी आप सभी को मैं आमंत्रित करता हूँ कि कल आप शाम को 5:30 बजे, यानी ये 3 घंटे में आप एक मूवी देखते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये 3 घंटे में यहाँ पर आप 18 मूवी देख लीजिएगा, ये फर्क है। तो आप जरूर आए। धन्यवाद। AMP TV देखो मोनेरा रंदे।